हाँ तो वही लिहाजा साहब वही ये तो कहा रहा लेके आवा तो बाकी बात है काटत देर न लागे काका ना खोले खोदे दूधी हाथ बुझी ना भैया तब बोला भैया हां बहुत बड़ा है वो टूट गया ना बस वैसे कह रहा ज्यादा ना सोच खड़े होके कहीं जाए लियो बल्ला हां क्या है